अभी मैं आमंत्रित करती हूँ हमारे परम श्रद्धे श्री 1008 श्री शैल जगत गुरु चन्ना सिद्धाराम पंडिताध्या शिवाचार्य महेश स्वामी जी जगत गुरु सूर्य स्वामी महापीठ श्री सैलम श्री एल पीठा पवित्र अबो पर्वत पर आयोजित राजयोगिनी दादी जानकी माता जी के सोवा जन्म दिवस पर इस आदर्श सभा में उपस्थित राजयोगिनी हृदय मोहिनी जी माता जी विभिन्न क्षेत्र के समस्त दिग्गजों और इस कार्यक्रम में भाग लिए हुए समस्त सदभक्तगण वात्सल्य मूर्ति माताओं और प्यारे बच्चों दुनिया भर में शांति का फैलाव करने वाला कोई संस्था है तो वह ईश्वरीय विश्वविद्यालय है अपने अंतरयात्रा के इस योग माध्यम के द्वारा विश्व को शांति प्रदान करने में कोई संस्था अगर यशस्वी पाया है तो वह ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय है पुरुष प्रदान इस सामाजिक व्यवस्था में महिला भी धार्मिक और यौगिक रास्ता में अहम भूमिका निभा सकती है इसको कर दिखाने की कोई संस्था है तो वह ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय प्रत्येक व्यक्ति को शांति चाहिए उस शांति के लिए दो तीन वस्तु में प्रतिबंधित है पहला है अपना अहंकार और दूसरा आपका व्यामोह इन दोनों को छोड़ देना चाहिए और इसके साथ साथ इन दोनों को मैंने छोड़ा है ऐसा भाव भी मन में रहना नहीं रहना चाहिए तब जाकर के आपको शांति प्राप्त होती है। ऐसे शांति को विश्व में फैलाने के लिए यह संस्था बखूबी प्रयत्न किया इस संस्था का श्रीशैल पीठ के एक विशेष संबंध है और हमारा ध्वज श्वेत वर्ण का है श्वेत ध्वज शांति का संकेत है और आपका भी विश्व संदेश शांति के लिए ही है और हमारा ध्वज भी शांति के लिए है यह एक विशेष संयोग है एक विशेष संबंध है अपने दुख में रोने वाले मुस्कुराना सीख लो औरों के दुख दर्द में तू आंसू बहाना सीख लो आप खाने में वो मजा नहीं जो औरों को खिलाने में है आप खाने में वो मजा नहीं जो औरों को खिलाने में है चार दिन की जिंदगी है तू किसी के काम आना सीख लो तू किसी के काम आना सीख लो इस तरह जब हमारा जीवन होगा तब हमारा जीवन सार्थक होगा दादी जी का जीवन भी हित के लिए ही समर्पित है हमें गर्व है कि अपना सौ साल वो दूसरों को शांति प्रदान के लिए व्यतीत किया है हम आए हैं वीर शैव धर्म के जो राष्ट्रीय पीठ है पांच पीठ उन पांच पीठों में से एक पीठ श्रीशैल पीठ है हम पूरे पांच पीठों की ओर से और हमारे पीठ के जो वीर शैव धर्म है इस धर्म के अनुयायों के माध्यम से दादी जानकी जी को हम शुभकामनाएं देते हैं कि आपका पूर्ण आयु हो और आपका आयु लोकहित के लिए समर्पित हो ऐसे शुभकामनाएं देते हुए हम अपना आशीर्वचन पूर्ण करते हैं ओम शांति ही शांति ही